हेलो दोस्तों, देख सकते हैं मैं आ चुका अपने ब्लॉग के अंदर। भाई सभी दोस्तों को मेरा प्यारा सा सलाम। और भाई आज है तबीयत सी खराब, नजला आँख नाक से पानी जा रहा है। और आज हमारी बेगम हमारे लिए जो बनाने जा रही है वो भी नजले वाली चीज, क्या कढ़ी। आज ही बेगम साहिबा तुम्हारे लिए कढ़ी नहीं बनेगा। मेरे लिए नहीं बनी कढ़ी, फिर किसके लिए बनी कढ़ी? बच्चों के लिए, हमारे लिए। अब कढ़ी बनी है घर में तो जाहिर सी बात है भाई, कढ़ी बनी है तो मैं भी तो खाऊंगा, रहूंगा तो बिना नहीं। घी डाल के बढ़िया लगेगी कढ़ी यार, ऐसी बात। तो सुबह ही हमारी तैयारी कढ़ी की है। चलो जी, कढ़ी चावल भी बनाओगी साथ में? पर चावल तो मुझे नुकसान देंगे। चावल नहीं बनाओ, चलो रोटी से खाएंगे। तो भाई तैयारी चल रही है, बेगम इस टाइम कर रही है कढ़ी तैयार। सुबेरी सुबेरी अभी तो उठे, मुझे लग रहा है मैंने तो अभी मुंह भी नहीं धोया भाई अपना। और नजला यार, नजले में क्या करूँ, आँख और नाक से पानी है। पहले नहा धो लेते हैं आराम से, फिर नाश्ता वास्ता करके, ठीक है ना। चलो तो दोस्तों, तो ये देखिए जुगाड़ सामने क्या कर रखा है। ये देखिए सामने जुगाड़, मुर्गों के लाग लगा रखी है खाट, जिससे कि वो मुर्गे दोनों मुर्गे तक ना आए। तो भाई बेगम ने कर दिया जुगाड़ बच्चों के लिए, और खाट लगा दिए। इधर को नहीं आएंगे, उधर से उधर से काम हो जाएगा। हाँ, तो चाय की तैयारी हो रही है। और क्या बन रहा है नाश्ते में? अरे नाश्ते में कुछ नहीं। पहले नहा लेते हैं, फ्रेश हो लेते हैं, उसके बाद चाय पी रहे हैं, ठीक है भाई। ये तो मैगी मंगाई है अपने नाश्ते के लिए। क्या कह रही थी आप? परी कहाँ जा रही हो? ये वाली मैगी लेने। चलो यार, मुझे भी तो नहाना है, मैं भी नहा कर फिर नाश्ता वास्ता करूँ जैसे। तो क्या कह रहे थे सामान के लिए? क्या कह रहे थे? पैसा? हाँ। महंगा तो हो ही रहा है। अच्छा, महंगी हो जाएगी चीज़ तो इंसान खाएगा नहीं क्या? खाएगा तो जब भी। फिर अब चाहे महंगी हो जाए, कुछ भी हो जाए, सामान तो आना ही आना है हमारी रसोई का। कोई बात नहीं, जो भी सामान आएगा, तेल पानी चीनी, वो तो लाएंगे ही लाएंगे, महंगा हो या सस्ता हो। अब तो खाना तो है इंसान को भाई। असली चीज़ तो कमा किसके लिए करे? पेट के लिए। अरे और तो खा लेंगे जो बेचारे गरीब आदमी है। हाँ, ये बात तो मरना तो सारा उनका है। वो महंगाई तो हो ही रही है हर चीज़ पे। तो दोस्तों भाई, अब रसोई का भी सामान आएगा। रसोई का सामान भी हमारा धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। अब चाहे महंगा हो चाहे सस्ता हो, खरीदना तो जब भी हम ही पड़ेगा। जेब से पैसे तो ढीले करने ही पड़ेंगे। तो भाई ये तो सभी के साथ है, सभी के घर में ऐसे ही है कि घर का सामान, रसोई का सामान, और भाई तेल पे महंगाई हर चीज़। वैसे तेल पे तो अलग है, तीन तेल पे उन पर महंगाई अलग है। चलो कोई नहीं, तो सामान तो आने ही आना है। चलो उसके लाभ भी हम देखेंगे, पहले करेंगे। पहले मैं नहा लूँ, उसके बाद नाश्ता, फिर दोपहर का खाना वाना खाएंगे, फिर आपसे मुलाकात होगी। दोस्तों बने रहना हमारी वीडियो के अंदर। अरे देखिए छोटी सी हमारी परी खाना खा रही है। कढ़ी चावल खा रही हो आप? खा लो कढ़ी चावल। हाँ, और भाई हमारे यहाँ चल रही है रसोई के अंदर रोटी बन रही है, बाकी एक खाने की तैयारी है। तो बेगम साहिबा भाई, नजला यार आँख नाक से पानी नहीं रुक रहा है यार। एक काम अब करूंगी, मैं खा के सो जाऊंगा। सुनो, तुम खा के सो जाओ। इतना एक बोतल में 2 लीटर की थम्स अप की बोतल मंगा के रखना। थम्स अप की बोतल? ठीक है ना। अब मैं पागल है, थम्स अप की बोतल अब नहीं पी रहा ना मैं। नहीं, वो हो गया नजला यार, नजला हो जाता है। ये ऐसा है, ऐसा शुरुआत सर्दी है और इसमें मुझे जरूर हो जाएगा नजला थोड़ा सा, तो नजला होता ही होता है भाई। क्या करें यार, नजला तो होना ही होना है। ये कोल्ड ड्रिंक बेर मैंने कोल्ड ड्रिंक थोड़ी सी पी ली, तो बस इसे तो पीछे लग गई कि कोल्ड ड्रिंक पी लो, कोल्ड ड्रिंक मंगा लो है। ऐसा ही है। नहीं ऐसे कुछ नहीं। तो यार रोटी खाओ, पहले रोटी खा लेता हूँ। रोटी खा के थोड़ी सी दवाई खा के जोर हो रहा, थोड़ी देर लेट जाऊंगा। रुकने ना, आँख नाक से पानी है। क्या करूँ, एक आँख से आँख देख रही होगी वैसी लग रही होगी। देखो पानी बह रहा है, इससे ज़्यादा मैंने साफ कर ली, और नाक से पानी। बाकी रुमाल है ही मेरे पास। नाक भी है।
तो चलो खाना लगाओ यार, पहले खाना खा लेते हैं। तो खाना खा लेते हैं दोस्तों, दोपहर का टाइम हो रहा है हमारा 2 बजे का, 1-1:30-2 बज रहे हैं दिखे मेरे हिसाब से। तो खाने के टाइम आ चुके हैं, खाना खा लेते हैं। बाकी भाई मैं करूँगा आराम थोड़ा सा, फिर 4 बजे उठेंगे, चाय पियेंगे। दोस्तों बने रहना हमारी वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आ चुके हैं अपने रसोई के अंदर। भाई टाइम हो रहा है 9:30-10 का। थोड़ी सी तबीयत ख़राब हो गई थी, उस शाम के टाइम खाना वाना खा लिया था, फिर वीडियो को बिल्कुल नहीं मन करा था। और अब 10 बज रहे हैं, तो चाय बनवाएंगे बेगम से। दूध हमारा गर्म हो चुका है, और ये देखिए हमारा दूध हो चुका है मस्त वाला, मलाई वाला। बाकी खांसी ना हो जाए इस वजह से दूध नहीं पीऊँगा। थोड़ी सी चाय बनवाऊँगा, थोड़ी सी पॉपकॉर्न। बाकी इस वीडियो को यहीं पर करते हैं एंड। आपसे नेक्स्ट व्लॉग में मैं ज़रूर मिलूँगा। हमें दीजिए इजाज़त। गुड बाय।